बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा। वो विलाओ के आगाज में सैलाब ही है जी, सैलाब सैलाब और सिर्फ सैलाब है, जो ना सिर्फ पाकिस्तानियों की गुर्बत का मजाक उड़ा रहा है, पाकिस्तान के किसानों का मजाक उड़ा रहा है। अर्बन सिटी में अगर लाहौर की बात की जाए, सियालकोट की बजाय बात की जाए, तो पता चल रहा है कि पाकिस्तान के अंदर निज़ाम हुकूमत जो है वो किन लोगों के हाथ में है, पाकिस्तान में इंतजामिया किन के पास है, पाकिस्तान में जो रहने वाले और हुकूमत करने वाले जो लोग हैं उनकी प्लानिंग किस कैपेसिटी की है। बहरहाल सिर्फ और सिर्फ मजाक ही उड़ाया जा रहा है। जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूं, निहायत ही खौफनाक सूरत हाल है। और एक तो अगले 24 घंटों के लिए और आने वाले दिनों के लिए स्पेशली दो शहरों से मुतलिक है कि ये दरिया बुर्द हो सकते हैं। और ये मैं नहीं कह रहा, एनडीएमए के डायरेक्टर कह रहे हैं जी, डीजी एनडीएमए का कहने का मतलब है, क्योंकि सिर्फ शहर ही बचा लें तो बड़ी बात है, गांव देहात वो ठीक है। अभी तक 28 अफराद की वेरिफिकेशन है, जिसके ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह और माशाल्लाह कहा जा रहा है, अल्लाह का शुक्र अदा किया जा रहा है कि अभी सिर्फ 28 अफराद मरे। जिनके मरे ना उनसे पूछिएगा, उनका की पूरी दुनिया खत्म हो गई। लेकिन बहरहाल ये भी बेहिसी है। ये हमारी हुकूमती तर्जुमान स्क्रीन पर आके अल्हम्दुलिल्लाह और माशाल्लाह कर रहे हैं। लेकिन सर, हकीकत मैं आपके सामने रखता हूँ। बारिश से ही आगाज करते हैं कि पानी का बहाव वहां से आना चाहिए। इसके कई शहरों में बारिश इस वक्त शुरू है, उसकी भी अपडेट मैं आपको देता हूँ। लेकिन भारत में दरिया रावी में निहायत ही ऊंचे दर्जे का सैलाब है। जो फुटेज है उसके मुताबिक हजारों टन जो लकड़ी है वो भी बह कर आ रही है, हजारों टन। इस वक्त ये पोजीशन है। जो समझ रहे हैं कि शायद रावी का पानी नीचे उतर रहा है या उतर जाएगा, नो, ऐसी पोजीशन नहीं है इस वक्त। ठीक है जी। कसूर में दरियाए सतलुज में 30 साल की बुलंद तरीन सतह पर है और पानी का बहाव 3,85,000 क्यूसेक गुजर रहा है जी। कसूर शहर को बचाना है, ये डीजी एनडीएमए कह रहे हैं जी। उन्होंने कहा उसको बचाने के लिए हिफाजती बंद तलवार पोस्ट, जी हाँ, उसको तोड़ना ही तोड़ना है। शायद जिस वक्त मैं आपसे बात करूं उसको तोड़ भी दिया हो। और सैलाब के खतरे में तलवार पोस्ट पर कायम रिलीफ कैंप जो है वो उखाड़ा जा रहा है, क्योंकि यहाँ खतरे से बात बात ऊपर चली गई है। आरी बंद को कुछ देर में कसूर शहर बचाने के लिए तोड़ा जाएगा, बल्कि रात को तोड़ भी दिया होगा जी उन्होंने जी। और दूसरी जानिब कसूर से मुतसिल भारतीय शहर फिरोजपुर के भी मनाजिर बहुत खौफनाक है। वहां भी बारिश ने अच्छी खासी दवाई बचाई और दरियाओं की तुगयानी ने अच्छी खासी की। कसूर और फिरोजपुर, फिरोजपुर रोड दोनों को डिवाइड करते हैं ना, भारतीय शहर कसूर को, फिरोजपुर को, और पाकिस्तान के पंजाब के कसूर को। इधर बंद तोड़ने के बाद चनियोट के मकाम पर पानी की सतह कम होने लगी है जी। अगले 12 से 20 घंटों में सैलाबी सूरत हाल में वाज़ेह कमी का इम्कान है चनियोट की हद तक। ताहम सतलुज गंडा सिंह के मकाम पर हंगामी सूरत हाल बरकरार है और पानी के फ्लो का अंदाजा मुमकिन नहीं रहा। आखिरी रिपोर्ट के मुताबिक 3,85,000 क्यूसिक था। और आपको पता है जब एक मुसीबत आती है तो हम तो रमजान वजारा में ख्याल नहीं रखा, लेकिन यहाँ तो बात ही होती है किसानों की तो जिंदगी खत्म हो गई। उनकी छतों की शक्ल में, उनके माल मवेशियों की शक्ल में, उनके खेतों की शक्ल में, उनकी सब्जियों की शक्ल में। और जिससे मुतलिक फोर्स ये, आप भी ज़रा रेडी रहे, मैं भी ज़हनी तौर पर रेडी हूँ जी। तब आपको रहेगा मुतअद्दिद अमराज के फैलने का खदशा, जो कि होना ही होना, ये पानी इस तरीके से खत्म होना नहीं, इसलिए अमराज अब तो शुरू हो भी चुका है जी, जल्दी अमराज। इसके अलावा अजनास और सब्जियों की कीमतों में खौफनाक इजाफे के लिए तैयार रहें जी। ये तमाम, मेरी गंदम का और मेरे चावलों की फसल का ये तमाम का तमाम इलाका था, सब्जियों के लिए तमाम इलाका था। बहरहाल रात गए तक टमाटर 180 रुपए किलो तक पहुंच गए थे और खीरे भी 150 से 180 रुपए तक पहुंच गए थे। अजनास और दीगर सब्जियों की कीमतें पहले ही बहुत बढ़ चुकी है। तबाही और बर्बादी के अलावा पूरे पाकिस्तान को महंगाई का ये तूफान भी उसका सामना करना ये कमर तोड़ेगा। तो गेट रेडी फॉर दिस। हाँ, दोबारा आता हूँ कसूर में जी। कसूर में हालात नहायत संगीन हो रहे हैं जी। और कहा जा रहा है कि 1.5 लाख से 2.5 लाख क्यूसिक का इजाफा होगा। पीडीएमए के मुताबिक 1955 के बाद सतलुज में भी पहली बार इतना पानी आया है। और अब पीडीएमए कह रहे हो कि अल्लाह से दुआ करें, तो फिर आप बता क्या करें। ठीक है। उधर सैलाब से अब तक पंजाब में 28 अफराद जाँ बाग हो चुके हैं और 15 लाख से ज्यादा लोग मुतासर हैं। और तकरीबन 1500 ही देहातों से मुतलिक है कि ये पानी की नजर हो चुके हैं। 4 लाख से ज्यादा लोग और 3 लाख से ज्यादा जानवरों को सैलाब इलाकों से निकाला है। पीडीएमए के मुताबिक कि हमने 4 लाख से ज्यादा लोगों को इन इलाकों से निकाला है और 3 लाख जानवर बचाए। लेकिन जो जानवरों की लाशें पड़ी, किसका तो पूरी दुनिया थी नजर, पूरी दुनिया थी नजर। भारत से मजीद पानी जो है ना वो कसूर की तरफ बढ़ रहा है। और हमें कसूर शहर को बचाने के लिए मरकजी बंद आरआरई तोड़ना ही तोड़ना है। डीजीपीडीएम में करेंगे, इसके डूबने का खतरा है कसूर का शहरी इलाका, अर्बन एरिया जी।
भारत में फिर तेजी से बारिशें शुरू हुई और दरिया रावी में पानी की सतह बहुत ज्यादा बुलंद हो चुकी है। ठीक है, सारी बात है, ये बहाव एक सर्टन 2 गेट तो इनके वैसे ही टूट चुके हैं, 4 गेट, हाँ 2 गेट टूट चुके हैं, वो पानी तो बगैर किसी रोक टोक के आ रहा है। अब वो बाकी गेट स्पिलवेज खोल देंगे जी। सियालकोट के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश है जी। और इसके अलावा दो और चीज़ें थी। भारत में दरिया रावी और चनाब के इलाकों में शदीद बारिशों की पेश गोई है, जिसकी वजह से उन्होंने पानी छोड़ा है। रावी पर थेन डैम, चनाब पर सलाल डैम में अगले 15 से 18 घंटे में शदीद बारिश का इम्कान है। ज़्यादा भारत मजीद पानी छोड़ेगा एनडीएमए के मुताबिक जी। और बाकायदा रात को पानी छोड़ा है जहलम में, यानी कश्मीर की तरफ से जी। भारत में दरिया जहलम में पानी दाखिल हुआ है और जहलम वैली में पानी की सतह बढ़ गई है। यहाँ भी सैलाब का खदशा है। अब दिन की रोशनी में देखें क्या तबाही होती है। तो रात को ये पानी वहां से भी छोड़ा गया है। उधर सिंध में शदीद सैलाबी सूरत हाल की वार्निंग दी गई है। हेड पंजन में 9 से 9.5 लाख क्यूसिक पानी आएगा 3 सितंबर को। गुड्डू बराज में 8 से 11 लाख क्यूसिक पानी आएगा 5 सितंबर को। सक्खर बराज में 8 से 11 लाख क्यूसिक पानी आएगा 7 सितंबर को। और कोटरी बराज में 8 से 10 लाख क्यूसिक पानी आएगा 9 सितंबर को। ये हमारी पोजीशन है। मैंने आपको सैलाब की अपडेट दी, याद है। हाँ, फिर मैंने दोपहर को भी कहा था कि अल्लाह करे कि पूरा पाकिस्तान अलीम खान की सोसाइटी होता तो शायद रेस्क्यू के कामों को उस तरह करने की इजाज़त होती, लेकिन जिस तरीके से मैंने रेस्क्यू के हालात उधर देख लिए वो नाकाबिले यकीन है। जो लोगों की बर्बादी उधर देख ली है वो नाकाबिले यकीन है। मज़ा तो तब है कि जब बाकायदा तौर पर जिम्मेदारों को तयन किया जाए और प्लीज़ अपनों को ना बचाएं, सबको शामिल करें, पता चल जाएगा। क्योंकि जिस तरह पार्क व्यू, न्यू लाहौर सिटी, ड्रीम लैंड, ईडन विला, सर ये तो लोगों की दुनिया उजड़ गई, लोगों की दुनिया उजड़ गई। इसने किसी को नहीं देखा, इसने किसी। और हमारी एनर्जी मैं आपको बताता हूँ ताकत कहाँ है भाई। इमरान खान साहब, जारी बात है, लास्ट टाइम की जो तोशा खाना 2 केस में मुलाकात हुई थी, उसके बाद जो इमरान खान साहब का ट्वीट आया था उसने तो पूरी थरथली मचा दी भाई। इस्तीफे शुरू हो गए, पार्लिमानी कमेटियों से इस्तीफे शुरू हो गए। जब पता चल गया जिमनी इलेक्शन में भी हिस्सा नहीं लेना, तो उस मीटिंग ने तो इतना असर दिया। और वो जो इतना बड़ा फर्रा इमरान खान साहब ने अपने ट्वीट की शक्ल में दिया था, उसके बाद तो बात कोई रह ही नहीं गई थी। तो सर फिर वो एनर्जी कहाँ वेस्ट होनी थी? वो एनर्जी इसी जगह पे वेस्ट होनी थी कि अगले दिन, क्योंकि रोज की बुनियादों पर समात होनी थी तोशा खाना टू की, तो अगले दिन सबसे पहले समात मुलतवी की गई। उसके बाद क्या हुआ कि जुमरात के दिन जो मुलाकात थी बहनों से, बुकरा से, वो मुलाकात भी किसी के साथ नहीं करवाई गई। और अब आपको खबर दे रहा हूँ कि रात गई अनाउंस कर दिया गया कि बुशरा बीबी के खिलाफ और इमरान खान साहब के खिलाफ जो तोशा खाना केस की जो समात है ना, जो आज होनी थी अडयाला जेल में, वो दोबारा से मनसूख कर दी गई है। अदालती अपने वकला, सफाई, प्रोसिक्यूशन को आगाह कर दिया और केस की समात के हवाले से वकला को कल जुडिशल कॉम्प्लेक्स इस्लामाबाद में आगाह किया जाएगा। यानी कोई सही कहते हैं, सही कहते हैं साग डार साहब के अदलिया जो है वो हुकूमत के कंट्रोल में नहीं है। और मेरा मानना ये है, अदलिया क्या, ये हुकूमत भी आपके कंट्रोल में नहीं है। तो जिनके कंट्रोल में है फिर वो जज को ही महफूज मकाम पर मुंतकिल कर देते हैं। और क्या होता है, मुझे तो इसके अलावा कोई चीज़ समझ नहीं आती। क्योंकि ऐलान था कि जिसकी समातें रोज़ाना की बुनियाद पर होनी है, और 26 अगस्त को भी समात कैंसिल होने के बाद अब ये कल समात थी जिसको किया गया है मुलतवी। ये तमाम चीज़ें थी। आखिर में 2 खबरें सर मैंने देनी है ज़रा इंटरनेशनल रिलेटेड, क्योंकि वो ज़रूरी था, क्योंकि चीज़ें हो गई इंपॉर्टेंट। हाँ, ईरान के सदर ने ना, मंसूर पजिशकियान ने, उन्होंने मसूद पजिशकियान, उन्होंने पाकिस्तान को इमदाद की ऑफर दी है, प्राइम मिनिस्टर को कॉल करके दी। उधर आपको पता है कल तुर्की ने एक बड़ा ऐलान किया था, क्योंकि फर्स्ट फेज के अंदर दाखिल हो गया जी इसराइल गजा के अंदर बम्बारमेंट की कल। तो तुर्की ने ऐलान किया था कि हम इसराइल के साथ हर किस्म की कारोबारी जो मामलात हैं उसको ख़त्म कर रहे हैं। इसराइल के हम जो तुर्की के जहाज़ हैं, बहरी जहाज़, वो इसराइल की हदूद में अंदर पोर्ट पे नहीं जाएंगे। और इसराइल को तुर्की की फ़ज़ाई हदूद पे को भी इस्तेमाल करने की इजाज़त देंगे। हम मुकम्मल की बंदिश कर रहे हैं। उस पर हमास ने रद्द-ए-अमल दिया, जो दिया वो सुन लें जी। उन्होंने कहा वी विल कीप द एनिमी कैप्टिव्स। देखिए जो हमास अब अंदर आ रहे हैं बड़े जज्बे में आ गए ना कि चलो तुर्की ने थोड़ा साथ तो दिया, उन्होंने कि इसके अलावा भी कुछ करें। सिर्फ इतना नहीं बोले, तुर्की इसके अलावा भी आ गया। तो अबू उबैदा जो हैं वो कहते हैं कि हमारे पास बेस्ट एबिलिटी है एंड दे विल रिमेन अवर फाइटर्स इन द एरियाज ऑफ कॉम्बैट एंड कन्फ्रंटेशन। उनके जो कैदी हमारे पास ही रहेंगे, और आए जरा अंदर देख लेते हैं। उन्होंने कहा ये विल सेम वही रिस्क और वही लिविंग कंडीशंस देखेंगे जो हम लोग देख रहे हैं। फॉर एवरी कैपिटिव किल्ड एज अ रिजल्ट
of the aggression we will announce. جو بندہ اس نتیجے میں اور فوجی ان کے گرفتار کریں گے یا آئیں اندر ذرا مکمل طور پر، پھر دیکھیے گا جس کو ماریں گے اس کی شکل اناؤنس بھی کریں گے ساتھ ساتھ، تو اس کی پبلش بھی کریں گے ساتھ ساتھ. مزید انہوں نے کہا the enemy criminal plan to occupy Gaza will fail. یہ فیل ہو جائے گا ان کا، کیونکہ the army will suffer heavy losses, more soldiers will be captured and resistance fighters are fully prepared with high morale. The invaders will face harsh lessons and the enemy leaders will bear full responsibility. یعنی اتنا نقصان دے گے. بہرحال حماس نے یہ بھی کہا کہ ترکی نے جو اناؤنسمنٹ کی یہ نہیں، اس سے ذرا تھوڑا زیادہ آ گئے، اپنی غیرت کو مزید انہانس کر کے سامنے لے کے آئے. یہ پابندیاں کیا ہوتی ہیں؟ اسلحہ دو، بندوق دو، کچھ تو دو، کچھ ایسا دو تو صحیح. فیڈ بیک سے متعلق سوال کریں، اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی